हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल क्राफ्ट फ्रंटलाइन। और आज की इस वीडियो के अंदर हम आप लोगों को बताने जा रहे हैं कि हम किस तरह अपनी बाइक के सलेंसर की जो आवाज़ है उसको चेंज कर सकते हैं। तो उसके लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। इस एक्सपेरिमेंट के लिए हमें चाहिए कोई भी कैन, खाली कैन आप ले सकते हैं, पेप्सी, स्प्राइट या कोई भी खाली कैन। और साथ ही साथ हमें चाहिए एक अदद वायर, इसमें आप आयरन वायर भी ले सकते हैं या कोई इलेक्ट्रिसिटी वायर भी ले सकते हैं। साथ ही साथ हमें चाहिए एक अदद कटर। तो देखते हैं हम इसको किस तरीके से इस्तेमाल करेंगे, जिसकी वजह से हम अपने बाइक का जो सलेंसर है उसकी आवाज़ को चेंज कर सकते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि स्कैन का जो ऊपर वाला हिस्सा उसको किसी भी कटर की मदद से उसको अलग कर लेंगे। अब हम इस स्कैन को होल्ड करने के लिए इसको वायर के साथ अच्छे तरीके से सेट कर देंगे ताकि ये इसको अच्छे तरीके से होल्ड कर ले। तो अब ये हमने तार को अच्छे तरीके से इसके ऊपर लपेट दिया है। अब इसको सिलेंसर के साथ हम फिट करेंगे। तो ये हमारा जो बाइक है ये स्टार्ट हो चुका है और इसकी जो नॉर्मल आवाज़ है वो आपको सुनाते हैं कि इसकी आवाज़ कैसी है। और अब हम इस सिलेंसर के ऊपर स्कैन को फिट करके देखेंगे कि इसकी आवाज़ में क्या चेंजेस आती हैं। तो व्यूअर्स, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।